الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا وغوثنا ومغيثنا ومعيننا وخطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وعلاءنا واشرفنا ونور عيننا ومختارنا وملجانا ومعوانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله. قال الله تبارك وتعالى في القران العظيم: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. تو اسی کو یہ نور ہی نور ہے کس سمت اٹھاؤں آنکھیں، نور ہی نور ہے کس سمت اٹھاؤں آنکھیں، جلوہ ہی جلوہ ہے ساحت نظر آج کی رات. اگر خاموش رہوں جب تو تو ہی سب کچھ ہے، اگر خاموش رہوں جب تو ہی سب کچھ ہے، جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود. غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث، غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث. پاس کی دیکھنا ہے تو خواجہ غریب نواز کو دیکھ. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نور شیخ اعظم. آج کی محفل سرکار سیدنا غوث اعظم جیلانی کی یاد میں منائی گئی ہے، اور غوث کی اولاد مہاراشٹر سے لے کر یو پی تک سب موجود ہے. ہمارے معظم علی بابو یہ بھی غوث کی اولاد، ان کا انتخاب مہاراشٹر میں ہوا، ہم لوگ کا انتخاب یو پی میں ہوا. غوث کا سلسلہ پھیلتا رہا، لیکن آج میں تمہیں واقعات کو آپ لوگ سنتے ہوں گے، غوث پاک کی نہ جانے کتنی کرامتیں سنی ہیں، مگر آخر ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ ولیوں کا ذکر کیوں ہوتا ہے، ان ولیوں کا تذکرہ کیوں ہوتا ہے، کیا وجہ ہے کہ ہم ولیوں کی یاد مناتے ہیں، اور آخر اس ولیوں کی یاد منانے سے ہمیں کیا فائدہ ملتا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہیں مخدوم پاک کا تذکرہ ہو رہا ہے، کہیں غوث اعظم جیلانی کا تذکرہ ہو رہا ہے، کہیں غریب نواز کا تذکرہ ہو رہا ہے، ہر جگہ کہیں حضرت شاہ شکر اللہ رحمت اللہ علیہ کا تذکرہ ہو رہا ہے، ماہد شریف کا تذکرہ ہو رہا ہے. یہ معاملہ کیا ہے، یہ ان کا کیوں؟ تو بات سے بچنے کہ اس وجہ سے کہ اگر ہم نے غوث کو مانا تو ہم گمراہ نہیں ہو سکتے. اب کوئی کہتا ہے کہ غوث کے ماننے کے بعد گمراہ نہیں ہوتے، خدا کو مانے گا تو گمراہ ہو جائے گا؟ میں کہتا ہوں کہ خدا کا ماننے والا گمراہ ہو سکتا ہے، اس لیے گمراہ ہو سکتا ہے کہ خدا کو مانتا ہے مگر نبی کو نہیں مانتا. خدا کو مانتا ہے نبی کو نہیں مانتا، تو اب معلوم ہے کہ خدا کا ماننے والا بھی گمراہ ہو گیا، اور نبی کا ماننے والا بھی گمراہ ہو سکتا ہے، اس لیے کہ خدا کو بھی مانتا ہے اور نبی کو بھی مانتا ہے مگر صحابہ کو نہیں مانتا. صحابی کو نہیں مانتا تو معلوم ہے کہ نبی کو بھی مانا، خدا کو بھی مانا، صحابی کو نہ ماننے کی وجہ سے وہ گمراہ ہو گیا. صحابی کا ماننے والا بھی گمراہ ہو سکتا ہے، اس لیے کہ سارے صحابی کو نہیں مانتا، صرف ایک کو مانتا. صحابی کو مانے تو سب کو مانے، اگر ایک کو مانے اور کسی کو نہیں مانے گا تو وہ بھی گمراہ. بات سمجھ گئے؟ تو ہمارے وہ خدا کا ماننے والا وہ بھی گمراہ ہونے کا چانس، نبی کے ماننے والے میں گمراہ ہونے کا چانس، صحابی کے ماننے والوں میں گمراہ ہونے کا چانس، مگر جس نے غوث اعظم کو مانا تو اب یہ چانس ہی ختم ہو گیا، اس لیے کہ وہ صحابی کو بھی مانے گا، نبی کو بھی مانے گا، خدا کو بھی مانے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ
साथियों का चांस मिट जाए। और बात ये समझ में आई, मैंने कहा सुन्नी भी बड़ा होशियार था, उसने भी आज होशियार था सुन्नी। उसने कहा अल्लाह हमने तेरी मंशा को देख लिया है, हमने तेरी मसीहत को हमने पहचान लिया है, हम तेरे अंदाज को समझ लिया है ये मौला। और जब तूने कहा था इब्लीस से फसल आदम सजदा करो आदम का, तो उसने सजदा नहीं किया, उसको आपने राय ने दरगाह कर दिया। मैंने कहा हे मौला तेरा तो सजदा कर रहा था, इतने जमाने तक सजदा किया, इतने जमाने तक चिल्ला किया, इतने जमाने तक सब करता रहा और तूने उसको गुमराह कर दिया। एक सजदा खुदा की बारगाह में हजारों सजदे लाखों सजदे, उन लाखों सजदे के बाद भी अल्लाह ने उसे काफिर बनाया और कहा नबी के सामने झुको, एक ही मौका तो नहीं झुका था। ए मौला अगर तेरी बारगाह में कोई एक वक्त नमाज नहीं पढ़ता तो तू उसे मुसलमान रखता है, अगर एक हफ्ता में किसी नमाज नहीं पढ़ी तो कहा जाएगा खाती है, गुनेगार है, वो बिल्कुल खताबार है, मगर मुसलमान है। खुदा की बारगाह में अगर नहीं झुका तो खताबार कहा गया मगर मुसलमान, और नबी की बारगाह में एक मौका नहीं झुका तो उसे काफिर बना दिया। तो मालूम है ये तो मेरी बात थी, मैंने महबूब की और जब महबूब की बात आएगी तो तेरा चिल्ला नहीं देखूंगा, तेरा सजदा नहीं देखूंगा, महबूब की अदाओं को देखूंगा। एक कमरे में ही झुका, खुदा ने दरगाह कर दिया, हमने समझ लिया कि खुदा का मंशा ये है कि झुको। तो हमने कहा ए मौला अरे नबी के सामने वो नहीं झुका तो तूने राधे दरगाह कर दिया, अब तो हम उसके सामने झुकेंगे कि जो तेरे नबी के सामने झुक चुका है। तो मालूम है नबी के सामने झुके, सिद्दीक आजम को हमने उनके सामने झुके, सिद्दीक के सामने गौसे आजम झुके, गौसे आजम के सामने सारे सुन्नी झुके, ताकि दुनिया जान ले मौला, ताकि हमको सरकशी ना पैदा होने पाए, ताकि तेरी कबूलियत मिल जाए। तो मंशा इलाही है कि मेरे वलियों के सामने झुको, ये अल्लाह की मंशा है। वलियों का तस्करा ये भी है। और फिर जरा देखो अल्लाह तूने तो जब किसी का दिमाग खराब होता था तो तूने नबी को भेजा, कभी आदम को भेजा, कभी नूह को भेजा, कभी जकरिया को भेजा, कभी इलियास को भेजा, कभी ईसा को भेजा, कभी मूसा को भेजा, भेजता रहा, दिमाग खराब होता गया भेजता गया, दिमाग बोलता गया भेजता गया भेजता गया भेजता गया, और जब तेरे आखिरी नबी को भेजा। अरे अगर हमारा दिमाग नहीं संभला हजरत मूसा के दौर में तो इससे आखिर जमाने में तो समझ जाएगा, मगर ए मौला 420 के दौर में अब जब नबी नहीं आएगा तो दिमाग कैसे संभलेगा। खुदा ने कहा नबूवत का दरवाजा बंद कर दिया है मगर विलायत का दरवाजा बंद नहीं किया है। हमने वलियों का माना है, ए अल्लाह तूने भी वलियों का कहा दादा खबरदार हो जाओ, खबरदार हो जाओ, होशियार हो जाओ। या अल्लाह तू खबरदार कर रहा है, इजहार सब नहीं कर रहे, अल्लाह कहता है। जरा सोचो कि जब अल्लाह के कहने पर ये कौम खबरदार नहीं हो सकी तो हमारे कहने में क्या खबरदार हो। अल्लाह कहता खबरदार हो जाओ, होशियार हो जाओ, अटेंशन। ए मौला जो बात होती है कि जब किसी खास बात को कहना होता है तो पहले होता है कि आप खामोश हो जाओ तो मैं बात करूंगा, ऐसा नहीं है कि आपकी बकवास होती रही हो मेरी गुफ्तगू चालू रहे। अल्लाह ने कहा खबरदार हो जाओ, ये फरमाता बेशक शक मत करो। ये बेशक कौन कह रहा है? रब कह रहा है। बात यह है कि जो जितना बड़ा होता उसकी बेशक भी उतनी बड़ी होती। मैं छोटा कहेगा बेशक ये मैं कहता हूँ, और बड़े ने कहेगा बेशक मैं कहता हूँ, तो इनकी बेशक दब जाएगी बड़े की बेशक के सामने। तो अब जरा मालूम हुआ, तो यहाँ बेशक कौन कह रहा है? बंदा नहीं कह रहा है बल्कि खुदा कह रहा है।
कि बेशक शक मत करो, तो जब अल्लाह कहता है कि शक मत करो तो बंदों को तुम शक हो तो क्या करो, मेरे वलियों को क्या शक मत करो, मेरे वलियों को हम नहीं है, मेरे वलियों को हुक्म नहीं है। ए मौला, तू कहता है मेरे वलियों को गम नहीं, ए मेरे वलियों को खौफ नहीं। अरे जितना तेरे वलियों को डरते हुए देखा मैंने किसी को देखा ही नहीं। अरे वली को खौफ नहीं, कुरान कहता है। और हमारे पॉलिटिकल दुनिया में क्या वली को सबसे ज्यादा खौफ, किस बात का खौफ? चोरी का नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, क्यों? अल्लाह से खौफ है। नमाज पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे, अल्लाह से डरते हैं। रोजा रखोगे कहाँ रखेंगे, अरे क्यों रखते हो, अल्लाह से डरते हैं। ए वली, झूठ बोलोगे तो ना, इसलिए कि हमको अल्लाह से डर है। कदम कदम पर तो वली डरा करता है, वो खुदा कहता है वली को डर नहीं है। तो बात समझ में आ गई कि जिससे वली नहीं डरता उससे तुम डरते हो, और जिससे वली डरता उससे तुम नहीं डरते। वली डरता है, चोरी से वली डरता है, झूठ बोलने से वली डरता है, हर चीजों से वली डरता है, मगर बुराइयों से वली डरता है, मगर अल्लाह की मोहब्बत में अब वली नहीं डरता। क्यों नहीं डरता? अरे बहुत से आलम डर रहे क्यों? अरे किसी के घर में चोर आता है तो डर गया, चोर आया तो डर गया, मगर जो अल्लाह का वली होता है वो डरता नहीं। कहा आया है मेरे घर, अरे आया है मेरे घर ना, चोर आया है घर में आया है। और एक बात और बता दू, समझ लीजिएगा, जब डकैती किसी के वहां कहां पहुंची है, हमें जिसके पास छपरिया में रहता हो, माल ना हो, एक पैसा ना हो, दिन भर 10 रुपया कमाता है, शाम को उड़ा देता है, उसके घर में डकैत करेगा? मालूम है कि डकैत उसके घर में आता है कि वो जो समझता है किसके घर में माल है, मगर ये नहीं जानता कि क्या क्या माल है। मालदार समझता है मगर माल नहीं जानता कि क्या क्या माल उसके वहां है। अब मालूम हुआ कि डकैत भी इस बात को समझता है कि खौस का घर खाली नहीं है, मगर ये कैसे वो एक डकैत थे कि गौस के घर को खाली समझ रहे हैं। मालदार पहुंचा, गौस डकैत के वहां पहुंचा लेने के लिए, लेने के लिए पहुंचा। और एक बात बता दू, जब लेने के लिए पहुंचा तो सैयदना गौस आजम ईरानी का आलम यह था, जब पहुंचा इधर मारा हाथ उधर मारा हाथ, इसलिए और से पाक का जुब्बा जो होता था, ये जो बंदे ना ओरिजिनल होता था, आपने सालों से देखा होगा, अब उसकी औला रिमिशन कर दिया, कोई कोशिश ना करे। अब उसने देखा कि रोज का जुब्बा किसी को उड़ा देंगे तो हजारों का मामला। अब जैसे कि कुछ जुब्बा उठाया, लकड़ी में बांधा, ले जाने की कोशिश किया, आंख बंद, आंख बंद, अजीब बात की लकड़ी की करामत तो आज हमने देखी, आया लकड़ी तो आंख बंद। तो अब जरा बताओ, जब गौस के जुब्बे की गठरी बनाने से आंख बंद हो सकती है, तो जिसकी गठरी में दुनिया की अढ़ाई बढ़ाई होगी उसे क्या नजर आएगा? आंख बंद। और जब आंख बंद है तो उसने कहा सुबह को गौस के मानने वाले के एक एक छापा लगाएंगे तो हमारा काम तमाम हो जाएगा। गजब हो गया। अब इधर आंख मारा, इधर आंख मारा, उधर आंख मारा, इधर आंख मारा, और इधर देखता है कोई रास्ता न, अब आंख बंद ना दरवाजा समझ में आता है, बंद है रास्ता, बंद है ना दीवार समझ में आती, कुछ समझ में नहीं आता, आंख में बंद रोशनी बंद। अब उसने हाथ मारा, आवाज से देखते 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 रोश का पाया आ गया, पाया पकड़ लिया, रोश के तखत का पाया उसके हाथ में आया। ये जब पाया पाया आया तो उसने खूब पाया, अरे यही तो सुन्नियत का पाया है, अरे गौस के पाए से हमारा पाया है, अरे गौस का पाया नहीं तो हम पे पाया पाया आया था। एक गौस के काम पाया पकड़ने वाला, गौस के पाए को पकड़े, ये अदा मेरे अल्लाह को कितनी पसंद आ गई।
अपने एक महबूब बंदे के पाए को पकड़ लिया है तो खुदा को अदा पसंद आए कि अब इसे महरूम नहीं किया जाएगा, अब इसे महरूम नहीं किया जाएगा। उसी वक्त ख्वाजे खजर पहुंचे और जब ख्वाजे खजर पहुंचे कहा हजरत फना जगह पे कुतुब का इंतकाल हो गया और उसूल है कुतुब का जब उसका जनाजा उठता है उस वक्त तक रखा रहता जब तक उसकी जगह पे कोई कुतुब ना पहुंच जाए। बाप जरा सा मुझे कुतुब दीजिए और से पास में का इसी को ले जाओ। तो मालूम हुआ कि एक निगाहें उठा जाए तो कुतुब बना दे। ये मेरे गौस के पास सरकारे गौस से आदम रजी अल्लाह तआला ने पाए को पकड़ा, कितना मजबूत पाया है, इसी से तो सबने पाया है, यही तो सुन्नियत का पाया है। जिसने इसको नहीं पाया है उसने कुछ नहीं पाया है। अरे पाया थामना है तो गौस के पाए को थाम लो, फिर तो सब पाया है। इतना पाया कि जिसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता वो गौस के पाए से तेरा चलता है। वली बन गया, कुतुब बन गया, गौस को या गौस कहते कहते हो जाते हैं गौस, फाजगी मिल जाती है, फाजा का तुंदम बन जाते। अल्लाह कहता मेरे वलियों को खौफ नहीं है, मेरे वलियों में डर नहीं है। अरे डर कहा हो, डर किस बात का? अरे डर होता है कि कहीं चोरी ना करे और जिसमें ये ताकत हो कि गौस को चोरी करने का सवाल चोर आए उसे वली बना दे तो आप डरेंगे क्यों? मेरे वलियों को खौफ नहीं है। होता है कि सब मुलियों को खौफ होता है, जिंदगी का खौफ होता है, कि मरने का खौफ होता है, कहीं मर ना जाए रास्ता विश्वास मर ना जाए। गौस है पाक, गौस है पाक ने क्या किया? गए ठोकर मार दिया, ठोकर मार दिया, मोदे जिंदा हो गए। आप समझिए जिंदा हो गए। ये मेरे गौस ये ठोकर मार कर जिंदा क्यों कर दिया? ताकि ये फलसफा समझ में आ जाए कि जो मुर्दे को जिंदा कर सकता है वो मुर्दा कैसे होगा? मार दिया ठोकर ताकि मुर्दे जिंदा हो जाएं। तो मालूम है कि हमको गम नहीं है। और एक बात बता दूं कि एक बेटा है और बाप मौजूद और बेटा कहीं दूर जा रहा है और जैसे दूर जा रहा है मगर उसको ख्याल होगा कि पता नहीं जंगलों की आबान से कैसे गुजरेगा, कैसे गुजरेगा, उसको डर होगा, जो जानता नहीं। मगर गौर फरमाते हैं मुरीदी ला तखब अल्लाह रब्बी अतानी रिफतन मिल्तुल माली, मेरे मुरीदों खौफ ना खाओ, इसलिए कि मुझे अल्लाह ने बहुत बड़ा मर्तबा दिया। फिर फरमाते हैं नजर तो इला बिलादिल्लाह है जमा, नजर तो इला बिलादिल्लाह है जमा, कफर दिन ला हुक्म तसाली, मैं सारी कायनात को ऐसा देखता हूँ जैसे कोई हथेली में राई का दाना देखता हूँ। से पास अब एक बात और बता दू, आधा भी देखी रसूल ने क्या कहा, मैं कायनात को ऐसा देखता हूँ जैसे कोई हथेली। और गौस पाक ने क्या कहा, मैं कायनात को ऐसा देखता हूँ जैसे हथेली में राई का दाना। बात समझ में आ गई कि मेरा देखना नबी का देखना बराबर नहीं, क्योंकि जब राई का दाना सरसों समझते ना, सरसों का दाना हथेली में होगा तो उसके नीचे वाला हिस्सा नजर नहीं आएगा। मालूम हुआ बताना है कि मेरी निगाह नबी की निगाह नहीं है। दीवानों ने कहा ठीक है इस वक्त नहीं आएगा मगर वो आपकी निगाहों से ओझल नहीं होगा। क्यों सुननी है ना, ओझल नहीं होगा इसलिए कि आप जब दाना देखता इस वक्त इधर नजर नहीं आया मगर जैसे हाथ इधर गए उधर भी नजर आ जाएगा। मालूम है कि गौस उधर पलट कर देख रहे कि जमाने में क्या हो रहा है। तो मेरे गौस की निगाहें और है और लोगों की निगाहें और है। गौस से पाक रजी अल्लाह तआला को पर अल्लाह का हबीब अल्लाह फरमाता है
मेरे वलियों को खौफ नहीं। अच्छा वली भी समझते हैं, वली वली देखिए, ये नहीं कहा है वली को, तवज्जो चाहूंगा बस खत्म ही करूंगा। वली को नहीं पानी पी वली, मेरे वली को तवज्जो फिर चाहूंगा, मेरे वली को खौफ नहीं है। अल्लाह कहता मेरे वली को गम नहीं है। आपने वली को देखा है कि नहीं देखा है? हमें हर घर में वली होता है। आप लोग सोचते लगे वली कहाँ देखा है, तो हमने कहा हर घर में वली होता है भाई। अरे बेटा जो है बाप का वली होता है कि नहीं होता है? मैं होगा कि नहीं होगा? बाप जो है उसका बेटा कौन वली? अब जरा सा प्रॉपर्टी देखो, बाप लखपति तो वली लखपति, बाप खल्लाश तो वली खल्लाश। बाप के पास कुछ नहीं, वली के पास सांप है कि नहीं? एक दो बच्चे हैं, एक मालदार का बच्चा उसने भी कमाया नहीं, और एक गरीब का बच्चा उसने भी कमाया नहीं, मगर मालदार के बच्चे के लिए दोनों का और गरीब का बच्चा जो है वो नालियों में चल रहा है, कोई पूछने वाला नहीं। ये मामला क्या है? बाप तो एक, बाप तो दोनों के अलग अलग। बात सिर्फ अपनी समझ में आई कि इस बच्चे का बाप मालदार है, तो अगर बच्चे ने कमाया नहीं है तो ये भी मालदार है, और इस बच्चे का बाप गरीब है तो अगर कमाएगा भी नहीं तो वो भी गरीब है। तो मालूम हुआ कि जो जितना शानदार होता है उसका वली भी उतना ही शानदार होता है। बात जो बताओ, हमारा वली होगा तो हमारी कमजोरी और मजबूती से हमारा वली कमजोर और मजबूत होगा, और जो खुदा का वली होगा तो उसको कहां से कमजोरी होगी? ये मेरे वली हैं, इनको कोई खौफ नहीं है, इनको कोई गम नहीं है। तौलिया अल्लाह, अल्लाह के वली हैं, और जो वली होता है उसको खौफ और गम नहीं होता। अल्लाह फरमाता है खबरदार होशियार कि मेरे वलियों को ना कोई खौफ होता है ना गमगीन होता है। हमें बली का भी अजीब आलम होता है, छोटा बली। सरकारी तना को आपने देखा होगा, आपने देखा होगा, और जब देखने के बाद मामला होता है, अगर किसी का कुछ किस्मती से उस वक्त किसी का इंतकाल हो जाए, बात समझिए, या खान वादे शफिया का पता आ जाए, या हमारे पीरा में तरीकत में आदि खानदान को कोई बुजुर्ग मौजूद हो, तो किसी को अगर हो जाए इंतकाल होगा तो आपकी ख्वाहिश क्या होगी? बोले नमाज कौन पढ़ाएगा? दाई बात है, सब न्याजमंद है। हमारा न्याजमंद हमारे इशारों पर चलने वाला, और जब इशारों पर चलने वाला वो कहता हुजूर मेरे बाप की नमाज पढ़ाने के लिए मुझे खड़ा किया, सरकारे कला खड़े हो गए। कभी इधर देखते कभी उधर देखते हैं, हजरत आप तो सबके मुर्शिद हो, आप देख क्या रहे हो? कहा इसका वली कहा, इसका वली कहाँ है? इजाजत दे तो नमाज पढ़ाऊं, जब इससे छोटे वली का ये आलम है तो बड़े वली का आलम क्या होगा? मेरे वलियों को खौफ नहीं है। तो मालूम हुआ कि वली को हम नहीं है, खौफ नहीं है, आपके वजह क्या है? ये वली बनता कैसे? हमें वली भी बनने की पता की बता दूं, वली कैसे बनता है? कितने चिल्ले में मौला वली बनाएगा? तो उसका रिजल्ट तुमने नहीं देखा? चिल्ले की बुनियाद पर, सजदों की बुनियाद पर अगर विलायत देनी होती तो मिस्टर इब्लीस को सबसे बड़ा बना देता। तो ये मौला तू विलायत किसकी बुनियाद पर दिया करता है? तो मौला बता देगा कि जो मेरे महबूब को वफादार हुआ करता है तू भी उसे बड़े बनाया होगा। वफादार मुस्तफा वली बना करता है, और जब वफादार नहीं होगा तो नहीं बनेगा। अगर कोई बना हो गैर वफादार की जमात में तो हमको बता दो, इसलिए बनता नहीं, इसलिए लौटे हैं।
इसलिए मैं कहता हूँ कि नबी के गुलाम बन जाओ, फिर तुम भी बनते चले जाओ, तुम भी बनते चले जाओगे। अजीब बात है, ये बनते हैं मगर बनते नहीं है, बनते हैं मगर बनते नहीं है। बनता वो है जो नबी का बनता है, जो नबी का बनता है वो बनता ही चला जाता है। वली का खौफ नहीं है, डर नहीं, गम नहीं। तो आपकी बात समझ में, गम भी नहीं होता कैसे? अरे किसी अफीसर को आपने खूब खिलाया पिलाया दिया, मुर्गा खिलाया और इनका तो सत्ता हो गया, और खूब आप खिलाइए। अब उस जमाने में आएंगे तो खूब खिलाया पिला के मिठाई खिलाए, दादू खिलाए, ना जाने क्या क्या खिलाए, पैसा दिया, रुपया दिया। अब मेरी तो उससे चलती है, मेरी तो उससे बनती है, तुम्हारा काम तो एक मिनट में करा दूंगा। क्या है काम? ये काम है अच्छा कि मैं जानता हूँ, मेरे साथ चलो, मैं सिफारिश करूंगा, मान लेगा। गए अफीसर के बाद सिफारिश किया, नहीं माना, मुँह लटका के चले गए। बात समझिए आप, अरे भाई आप बहुत कुछ थे, अभी मुंह क्यों लटक गया? कहा इसलिए लटक गया कि जिसको हमने माना था उसने हमारी बात नहीं मानी, तभी तो मुंह लटका। अगर मान लेता तो मुंह लटकता ना खुश हो जाता। तो अल्लाह कहता है गम नहीं है, गम उस वक्त होता है जब सिफारिश नहीं मानी जाती, तो जब सिफारिश मांगी जाती है तो गम का सवाल क्या है? को मानते कोई व्यक्ति माफी नहीं करते, हमारी होशियारी है, होशियार है, सबका रिजल्ट देख चुके हैं, रिजल्ट देख चुके हैं, इतना जबरदस्त रिजल्ट देखा है, इतना पाने वाला, सत्ता करने वाला बेकार हो गया। तो मेरे मौला अब मैं, हम तो वही करेंगे जो तेरी मंशा है, क्या बात, जो तेरी मंशा है वही हम करेंगे। और बाकी समझ में होती हो, बवे के सामने सब झुक जाते हैं, और मगर बवा कह दे इसके सामने झुके तो उस वक्त सवाल पैदा होता है। अगर तुम मानते हो तो ये नहीं देखोगे कि किसके सामने झुका रहा है, बल्कि ये देखोगे कि कौन झुका रहा है, कौन झुका रहा है। अरे उसने धोखा खाया तो इस बात से धोखा खाए प्लीज कि मैं तो नारी हूँ, ये खाकी है। अगर वो आरिफ होता, अगर वो आरिफ होता, अगर वली होता, तो ये ना देखता कि रब किसके सामने झुका रहा है, बल्कि ये देखता कि कौन झुका रहा है, कौन झुका रहा है। अगर ये समझ लेता तो वो गुमराह ना होता। तो हम ये नहीं, हम देखते कि कौन चाहता, बात समझ में आती, कौन चाहता। ये कहेंगे अल्लाह को कुदरत नहीं, अरे मैंने कहा अल्लाह कादिर मुतलक है, ईमान है खुदा की कसम, कादिर मुतलक है। अल्लाह इतना बड़ा कादिर है कि उसको किसी नबी की जरूरत नहीं, अल्लाह को किसी वली की जरूरत नहीं। अल्लाह चाहता तो अपनी पहचान डायरेक्ट तुम्हें करा देता, चाहता रब की मंशाओं की करा देता, मुहताज नहीं था। ए मौला तू तो कादिर मुतलक है, तुझे फिर क्या जरूरत है कि नबी भेजे, फिर क्या जरूरत है वली भेजे? अरे क्या तू मेरी काबिलियत को देखता और मेरी पसंद को नहीं देखता? अरे मुझको तो यही पसंद है कि पहले महबूब को पहचाने फिर मुझे पहचाने, अब तू उसकी पसंद को देखते। सुननी भी समझ गया, मौला जो तुझे पसंद है वो हमको भी पसंद, जो तुझे भी पसंद है वो हमको भी पसंद है, तुझे ये पसंद है तो हम भी पसंद करते। वलियों को खौफ नहीं है, गम नहीं है, उसका मलाल नहीं है। अरे जो इससे करीब हो जाएगा तो बड़ी बन जाएगा। और बात समझ में आती है, और हमको जल्द इसकी बात है। हजरत सैयद गौसे आजम गिलानी रहमतुल्लाह अलैह तकरीर फरमा रहे थे, सुनिए, तकरीर फरमा रहे थे। एक पुलिस सामने बैठा था, वो सो गया, मुरीद सो गया, आप खड़े हो गए, कहा कि मेरा फला मुरीद है और तकलीफ करते करते उसकी आंख लग गई, और उस आंख में लगी तो मैंने क्या देखा कि सरकारे द्वारा ताज तारे को उसके हाथ में आए हैं। Yeah.
इस्तकबाल के लिए खड़ा हो गया हूँ तो आप बताओ, ख्वाब कोई नहीं देखता, मगर जब मेरा गौस ख्वाब देख सकता है तो हमारे हाल को भी देख रहा है, हमारा हाल भी देख रहा है, हमारी जिंदगी देख रहा है। इसलिए हमने गौस का दामन थामा है। गौस तो या गौस कहते कहते हो जाते हैं गौस, फाजी मिल जाती है, फाजा का दूध नंबर से सैयदना गौस से आदम जिलानी की तो मालूम है ये बली है, बलियों से बलियों डर नहीं है, बलियों को खौफ नहीं है। अरे खौफ क्या हो, मेरे गरीब नवाज गए समझिए ना, खौफ नहीं है। राजा के बैठे हुए थे, ऊँच बैठे ऊँच चल रहे थे, सिपाही आया है यहाँ मत बैठो साथियों, कहा यहाँ राजा के ऊँच बैठते, मेरे गरीब नवाज से कहा। मुस्कुराते हुए फरमाया अच्छा मैं जाता अब उसने सोचा यह वो खुद करते जा रहे हैं और बैठ बैठा हुआ है, कोशिश तमाम हो गई। राजा के पास गया, राजा से कहा महाराज आज इसी बात हो रहा क्यों कि कोई ऊँट अपनी जगह से उठता ही नहीं, मारते मारते थक गए, मगर सब बैठे कुछ ही नहीं रहा है। कहा बात क्या हुई, कहा एक फकीर था आया था तो मैंने ऐसा कहा तो उन्होंने कहा सब ठीक है सब बैठ जाए मैं जाता हूँ। जाओ उन्हीं महाराज से कहो, उसी महाराज से कहो सरकार गरीब नवाज के फरमाया अच्छा जाओ सब उठ जाएंगे। बोले अब जरा बताओ कि तुमने ज्यादा समझाया जानवरों ने ज्यादा समझाया, ये तो खुश नसीब है वो इंसान कि इंसान जिसने हमें ख्वाजा गरीब नवाज को समझा है वो खुश नसीब है, बदनसीब है जिसने नहीं समझा। और बाकी समझ में आती है गरीब नवाज ने कहा वह जाट बैठ गए जानवर बैठ गए, कहा बैठ के समझ गया अल्लाह का वली है, गुफ्ते गुफ्ते अल्लाह हल्कू में अब्दुल्लाह हुआ हिंदी बोली खुदा की बोली बैठ गए। तो मेरा गरीब नवाज पूछा देखा क्या है कि लोग वो आग जला रहे समझते हैं दुआई सरकार की दुआई सरकार की दुआई सरकार की सरकार की दुआई सरकार भाई भाई यार तुम लोग क्या कर रहे हो, आपको हम पूछ रहे हैं साथियों, क्या इसलिए हम पूछ रहे हैं कि जब दौलत में जाएगी ना तो अभी हम अगर दोस्त बना लेंगे तो हमारा ख्याल रखेंगे। अच्छा का क्या मतलब, का आग का काम है जलाना, आग जलाती है, हम इतना पूजा है तो शायद हमारा ख्याल रखे, हम पूछते हैं कि वह ना जलाए। वरी नवाज ने कहा आग का काम जलाना भी हो न जलाना भी है, जब हुक्म रब्बी होगा जलाएगी और जब हुक्म रब्बी नहीं होगा नहीं जलाएगी। तो यही बात समझ में नहीं आई, हुक्म रब्बी हो या ना हो ये तो आप कहते हो, हम तो कहते जो जाएगा जल जाएगा। गरीब नवाज ने कहा यह जरूरी नहीं है, अगर रब नहीं चाहेगा तो नहीं जल सकती हो, रब चाहेगा तो जल जाएगा। बात समझिया सरकार ने गरीब नवाज समझाते रहे हुक्म रब्बी होगा तो जलेगा, हुक्म रब्बी होगा तो नहीं जलेगा, तुम समझने की कोशिश करो और समझ लाने की कोशिश कर तो समझाते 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 गरीब नवाज भी थक गए, मगर उसने कहा कहीं जो जाएगा वो जल जाएगा, जो जाएगा वो जल जाएगा, जो जाएगा वो जल जाएगा, इतना कहता रहा। बहस होती रही, गरीब नवाज उठे और अपना जूता डाल दिया। जैसे जूता चला आग चल रही है, जूता नहीं चल रहा है। मैंने कहा के रात तेरी सरकशी कहाँ गई, का ख्वाजा के एक जूते ने मान कर दिया। मगर गरीब नवाज ने जूते का इस्तेमाल कर दिया,
जब समझाते समझाते आजिद हो गया तो मालूम है जब आजिद हो जाओ तो जूते का इस्तेमाल करना जायज है। नवाज आप टोपी तैर देते, ये जूता नहीं डाला, जब जूता नहीं डाला जला है तो टोपी भी नहीं जलेगी। टोपी नहीं जलाया इसलिए कि बदमाशों के लिए टोपी नहीं समझ में आती, उनके लिए जूते ही के इस्तेमाल हो जाता। आप मालूम है कभी हमको जोश आ जाए तो आप मत करो, हम भी माजा की सुनती अपनाया करते हैं। मेरे बलियों का खौफ नहीं है, मेरे बलियों का गम नहीं है, खुदा कहता गम नहीं है, मेरे खुदा कहता खौफ नहीं है। और आप अपनी तरह समझते वली को खौफ नहीं गम नहीं है, और मैं कहता हूं कि जिस पर वली की निगाहें पहुंच जाए उसको भी गम नहीं, उसको भी गम नहीं है। हजरत मखदूम शबजान जी सिन्नानी रहमतुल्लाह अलैह जानते हो कि एक शख्स जुन्नार लेकर चल रहा था, और जुन्नार जो कुफ्र का जो जने होता है उसको लेकर चला, फिरता रहा छिपाए रहा फिरता रहा, और उसने सोचा कि अब जिस वक्त किसी वली के पास पहुंचूंगा और मुझे ये छिपी हुई बात की खबर दे दे कि तुम जनेऊ डाले हुए तो मुसलमान हो जाऊंगा, समझिया। वो पहुंचा मखदूम की बालगाह में, हजरत मखदूम साहब की बिल्ली का आलम यह था कि जब मखदूम के मेहमान आते थे तो उसकी आवाज बिल्ली दिया करती, जितने मेहमान उसकी आवाज बवर्ची में कहा 50 आवाज दिया, 51 मेहमान। अब 51 मेहमान है तो लोगों ने कहा हुजूर आज तो बिल्ली ने खता किया। मेरे मखदूम ने कहा मेरी तरबियत याफ्ता है, मेरी गोदों में खेलने वाली, इससे पता कि तो उम्मीद नहीं है, बुलाओ बिल्ली को। बिल्ली आई और बिल्ली को अपने आपने रखा, पहलू में रखा, फिर बिल्ली को दोसे के पास गई तो उन्होंने हाथ फेरा और साथ उसे शंकर से मिले। तीसरे के बाद चौथे पचवें पदे करती चली आ रही है और सब अपना बैठे हुए हैं, और जब 91 आदमी पहुंचा तो जाके बिछा कर दिया। कहा हुजूर अब तो मेहमानों के साथ आपकी बिल्ली को गुस्ताखी भी कर दी, कहा क्या हुआ, कहा पेशाब कर दिया। कहा मेरी बिल्ली को मालूम है कि मेरे रेस्तरां पर फिर मुसलमान खाता है काफी नहीं खाता। कहना था किसने जनेऊ बताया था हुजूर, मैं तो ये सोच कर चला था कि जो वली बता देगा तो ईमान लाऊंगा, जब आपकी बिल्ली का ये आलम है तो आप जाओगे। बलियों को डर नहीं है, अरे इनको डर क्या हो, हमारे साहिब सज्जादा सरकारी कला जो आते थे नहीं क्या तरफी तो हजरत की अलग ही अजीब थी। चनाचे पहुंचा तो अब यहाँ पर होता है, अब तो मैं इस वजह से बहुत से मजबूर हो गया हूँ, लोग कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से ठीक हो जाए ताकि नीचे ऊपर चलना शुरू कर दूँ, और अल्लाह को ये मतलब ये बहुत ऊपर नीचे तुमने क्या रेस्ट कर रहे, लहरा मुझे कोई बार इतना के साथ इतने दिन साथ रख दिया जाता है, इतने के साथ ताजी के तहत बता दिया जाएगा तो कोई बात घर को है नहीं। तो सरकार कला गरीबी तक भी उनके पैर में तकलीफ आखिर वक्त में हुई, पाकिस्तान गए और पाकिस्तान से गए जाने के बाद कहा कि एक हम हमारे मजीद साहब को मैमन साहब थे, उन्होंने कहा हुजूर मेरे वहाँ हजरत ने कहा वक्त नहीं है भाई, हुजूर सिर्फ 2 मिनट। सरकार ने कहा कि अब 2 मिनट नहीं मुझसे नहीं हो सकेगा, वक्त नहीं है, देखिए मैं कहाँ कहाँ जाता हूँ 2 मिनट। ने कहा हुजूर सिर्फ 2 मिनट, क्योंकि मुरीद भी जानता है कि 2 मिनट करेंगे जीरो तो आगे बढ़ाने ही कौन मुरीद आज तक किया हुजूर 5 मिनट, और मैं सच कहता हूँ कि आज तक मैंने नहीं देखा कि 5 मिनट मुझे वापस किया हुआ है, कभी जीरो लगता है कभी डबल होता है डबल होता है कभी जल पीस हो गया, मगर 5 नहीं होता, क्योंकि जीरो लगा दी 50 मिनट हो गया, 5 तो कहते हैं मगर 5 में होता नहीं। वाली साहब मुस्कुराए कहा कि ठीक है 2 मिनट, कहा 2 मिनट, मजीद साहब 2 मिनट, कहा बिल्कुल 2 मिनट, है ठीक है गए जैसे वैसे, कहा 1 मिनट हो गया। अब 1 मिनट कहना था तो मजीद साहब तो सारी जितना चाला के खत्म,
बाप दादा से सुने इतने भी आए हैं कि जब भी साहब दादी न हो तो 5 मिनट कैसे बुलाना और 50 मिनट रखते रहना। ये क्या मामला हो गया कि 2 मिनट पर फाइनल हो गया। अब्बा ने कहा कि 1 मिनट हो गया, अब ये साहब मैं चला गाड़ी पर बैठे थे तो हजूर अभी 1 मिनट तो बाकी है, मैं बैठाने में बस घर से अंदर आऊँ, बीवी से गाड़ी जल्दी सुलाओ, पानी कब से कब पानी पिला दूँ, अगर क्या है 2 मिनट का। बीवी ने कहा पानी दिया, हजूर खड़े होकर पानी पी रहे हैं। अब इधर जो सरकार इकला को नहीं पहचानता है वो छोनी मार रहा है मोदी, सरकारी कला है खड़े होकर पानी पी रहे हैं, सरकारी कला खड़े होकर पानी पी रहे हैं, हम लोग सब पी रहे हैं। अब इधर कोई ये टोहनी मार रहा है, कोई को गहनी मान रहा है, सबके बस की बात नहीं, बोलियों की सरकारी कला को पहचाने, सरकारी कला के पहचानने के लिए मौलवियत नहीं चाहिए, आई होना चाहिए। अब तो नहीं मान रहे हैं, इधर मौलवी की जमात खुशबू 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 खाना पूछी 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 चल रही, इधर उधर चल रही है। हम उपाय हम आपके लिए ये सब खड़े हो चीजें, खड़े होकर पानी पीजिए, बैठ के पानी पीजिए। हजरत ने देख लिया, हजरत ने देखा मुस्कुराए, अरे मौलाना जमजम का पानी तो खड़े हो पीते हैं। अब इसके समझ में नहीं आया मजीद के हजरत ये क्या कह रहे हैं, बीवी से पूछा पानी कैसा था, कहा जमजम का। आरिफ होना चाहिए, फिर साफ होना चाहिए, 420 नहीं होना चाहिए, 1680 नहीं होना चाहिए, वो पहचानता है कि जिसकी पेशानी उनकी बालगाह में छुपा करती है, बस में हो जाए, इसलिए मौलवी बकरात होता है मगर आरिफ नहीं जाता है। आरिफ को मालूम है, सरदार कलाम मालूम हो गया, इसलिए कि सब मौलवियों ने देखा था सरदार कलाम को, मगर आरिफ ने देखा था सरकार कलाम में, तो को देखना और हुआ करता है, मैं को देखना और हुआ करता है। अब को मैं को समझना चाहे तो बता दूं, ये इब्तिदा से चल रहा है। हजरत आदम अलैहि सलाम, हजरत आदम अलैहि सलाम सारे बशर के पाप अबुल बशर है ना, सारे बशर के पाप अबुल बशर, मेरे रसूल क्या थे वो भी बशर, अब ये है कि नूरी बशर मगर औलादे आदम, इसमें किसी एतराब नहीं है, बाद मौलवी झटके से कह देते हैं वो बशर नूर थे, नूर थे, अरे नूर थे मगर बशरियत तो उनकी कमाल थी, बशरियत से इनकार नहीं है, आप तुम्हें बशर है मगर वो कैसे बशर, तो अब जरा सोचो बशर, अब हिसाब लगाओ जब शबे मेराज में नमाज पढ़ानी हुई तो कौन आ गए, अरे मैं हूँ अशरफी मियाँ का पोता और बाप का बेटा, अगर मेरा बाप हो जाए सामने खड़ा हो जाए मेरी इज्जत होगी नमाज पढ़ाने की, अरे सारे जमाना जब वो नहीं होंगे तब मुझे लोग बहाएंगे, अगर वहाँ बहाएगा जानता नहीं तुझे तमीज नहीं, सारे सारे कला मेरे पुलिस मिशन मौजूद है, मुझको इमामत के लिए खड़ा कर रहा है, यह कौन को है, क्योंकि जो पवा होता है वही इमाम करता है। पोता दादा मौजूद तो इमामत कौन करेगा, दादा पोता बनेगा मुक्तदी है ना। ये मामला क्या है कि हजरत आदम की नस्ल से मुस्तफा, आदम दादा नबी पोते और इमामत के लिए पहे पोते, ये मामला क्या है, ए आदम तुम बता दो, कहा बात ये है कि नबी नस्ल आदम भी है और नबी असल आदम भी है, असल आदम भी है, अगर नबी ना होते तो मैं कहां होता, आदम ने देखा था तो असल आदम की सूरत में देखा था, आदम ने देखा तो सीखा था, तो बस जितना समझ लो अल्लाह कहता है वलियों को मान लो,
और एक आखिरी बात क्या बोलती पर इसके बाद खत्म तो नहीं क्योंकि जब कचरा में तो बोला इसे ही हो गया और नहीं आला हजरत शशी मियां का एक बात कह सुन लीजिए सबको तो बता दिया मैंने उनका ले गया जिसको मैं सबसे और इसकी दुआओं से पैदा हुआ और जब मैं पैदा हुआ तो आप वहां से मस्जिद तैयबा में आपने कहा मौलाना यूनुस साहब मौजूद थे उन्होंने कहा यूनुस मेरे पोता हुआ है तो आपने सोचा मौलाना साहब कोई टेलीग्राम कहा इस फकीर को पैदल टेलीग्राम का पता चलता है जाओ भगवान ने अपने सामने पोते का हुजूर मैंने अपने पोते का नाम इजहार अशर रखा शरीयत का इजहार तो उनकी दुआओं से मैं पैदा हुआ आला हजरत शशी अजीम अजीम मौलवी आलिम मौलाना सब उससे पेश होते थे आला हजरत शशी मियां की शख्सियत वो मुजाहिद मिल्लत उनकी बारगाह के नियाजमंद उनसे बैठ के हजरत हुज्जत इस्लाम मौलाना अहमद हामिद रजा खान साहब वो भी आपसे इजाजत खिलाफत हासिल किया मुफ्ती अहमदिया खान आपके गुलाम मौलाना यूनुस साहब आपके गुलाम मौलाना मुद्दीन साहब आपके गुलाम अकाबरीन की एक पूरी जमात उनकी बारगाह में नियाजमंद हाजिर फिर जब पहुंचा मुरीद तो आपके बहुत हैं मुफ्ती आपके मुरीद मौलवी आपके मुरीद मेहमान आपके मुरीद सब लोग हाफिज आपके मुरीद कारी आपके मुरीद दौलतमंद आपके मुरीद गरीब आपके मुरीद सब तो हैं नमाजी आपके मुरीद हुजूर एक मैं भी हूँ क्या करूँ हुजूर मैं तो तिरक्का हूँ लिस्ट में कमी आ जाएगी अगर कोई शराबी मुरीद नहीं होगा आला हजरत ने कहा अच्छा तुमसे शराब नहीं छोड़ती क्या हुजूर यही तो कम मुश्किल है इसकी परमिशन दे दे तो मैं भी आपको और कोई बात क्या अरे आपके पास कहा मौलवी से मसला पूछा है अरे मौलवी को हुजूर आता क्या एक मौलवी से पूछा कि शराब हराम है कि हलाल कहा हराम है उनके साथ कहा आपके उस्ताद ने क्या कहा था वो हराम का लगा उस्ताद ने क्या कहा हराम ढका उस्ताद ने क्या कहा हराम पकाओ उस्ताद ने कहा हराम अरे जो मौलवी कहता सब हराम हराम मुझे तो लेटा समाडल का कोई मौलवी मिला ही नहीं जो हराम को हलाल कर दे हलाल को हराम कर दे हमको ऐसी तकलीफ में नहीं सुननी है पुरानी हम मौलवियों के पास जाते नहीं हाँ मैंने एक जलसे वाले से कहा अरे भाई कोई ऐसा मौलवी बना दे जो शराब को हलाल कर दे पूरे जलसे का खत्म दे देंगे मगर कोई तैयार ही नहीं हुआ ना करने वाले तैयार है मौलवी तैयार नहीं तो हजरत ने नहीं कहा अच्छा एक काम करो बस जब नहीं छूटती तो एक काम करो क्या बस मेरे सामने मत पीना अरे कहा तो अरे पीर के सामने सिगरेट नहीं पीते शराब क्या पिएंगे अरे तो कोई शक ऐसी है नहीं ठीक है बस हुजूर अब क्या कहना अब जब मौलवियों को पूछूंगा है मौलवी है मुफ्ती तेरे पीर से परमिशन लेकर आया हूँ अब तो एक के बजाय दो चलेगी समझता क्या है अब वो मैखाने में चला ये नहीं चाहता था कि पिए कि क्या देखता हुजूर आला हजरत शफी मियां सामने खड़े वहां खड़े हुए हैं अब मालूम होता है कि मेरे किसी साथी ने खबर कर दिया और मेरे पीर को मैखाने तक पहुंचा दिया ठीक मगर हजरत बड़ी मुश्किल से रोज की औलाद ने परमिशन दिया है छोड़ूंगा नहीं आज मैं भी पी के रहूंगा और पीर ने दर्ज तय कर लिया कि आज मैं भी तुझे छुड़ा के रहूंगा उसने तय कर लिया कि पी के रहूंगा उसने तय कर लिया कि छुड़ा के रहूंगा चला वो अपने मकान में पहुंचा दरवाजा बंद कर दिया और सब जब बंद कर दिया तो उसने देखा बेटे को देखो कोई आता तो नहीं बाबा सब मामला इत्मीनान अब जैसे पीता चाहता है तो देखता है कि रोशनदान से आला हजरत शफी मियां देख इससे अच्छा तो तो बेचारा हराम कहता समझ फंसा तो नहीं था एक तीन मियां ने तो हमको फंसा दिया मैं समझ गया आप जहां भी होंगे तो जनाब मौजूद रहेंगे अब भी नहीं पाऊंगा मगर सैयद के हाथ में हाथ दे चुका हूं मर जाऊंगा मगर वादे के खिलाफ ही नहीं करूंगा पहुंचा आला हजरत शफी मियां के बालदा में हजरत ने फरमाया दिया पीने भी दोगे जहां चाहता हूं पीना वहां मौजूद हो जाते कैसे क्यों का पिएगा
6-4 ये तो बात की जगह पर होता है, मालूम होता है ये परेशानी को देख कर रहे आ गया हजूर, अगर एक थोड़ा सा भी गिरा देंगे तो काम चल जाएगा। अगर ने फरमाया कौन सी पिएगा, जो मैं पीता हूँ या रसूल पीता था, पीते से ही कौन का माल होगा, को वही पिला दो जो आप पीते हो, वही पीना, फिर बंद कर दिया उसको, फिर उसका दिमाग बंद कर दिया, नहीं समझकर वही मिलाता हूँ, मैं भी पीता हूँ, मेरे ख्वाजा ने किया है, मेरे बॉस ने किया है, साहबा ने किया है, नबियों के सब लोगों ने किया है, वही मैं पिला दो जो सब ने किया है। अब उसका एहसास हुआ, याद हुआ ये कौन सी मैं है कि सब पीते हैं, सब पीते हैं, मुझे पिलाई लाओ सागर का, ये सागर से नहीं मिले पीली जाती, ये निगाहों से पिलाई जाती, सामने शराब खा हुआ है और हजरत यहाँ खड़े में दोनों की नजर से नजर मिलती है, दुनिया ने देखा कल वो शराबी था आज वली बनकर जा रहा है। आपकी खुशी है कि गौसे आजम की याद ताजा करने के लिए हम आपको इकट्ठा जमा, सही बात है कि अल्लाह ताला जिसको नवाज करता है और जिस पर नवाज में शर्म होता है तो उसको ये दिल में जज्बा होता है बुजुर्गों की सोबत में रहे। ये बताया गया है कि अगर 100 साल भी इबादत करता रहे, अगर किसी वली कामिल की एक साथ अगर उसके साथ रह जाए तो उससे ज्यादा बदर होता है, उनकी इश्क से उनकी मोहब्बत से बहुत कुछ मिला करता है। मैं इसी पर अपनी तकरीर को ख़त्म करता हूँ और आप लोगों के लिए दुआ करता हूँ कि मौला ताला आप सबको हर मंजिलों में कामयाबी अता फरमाए, और आज की रात मेरे लिए भी कुछ दुआ कीजिएगा आप लोग कि वैसे बिल्कुल ठीक हो रहा हूँ, अगर एकदम से हो जाऊँ तो और लोग जो महरूम हैं वहाँ भी जा सकता हूँ, वरना कोई बात नहीं। अब इसके बाद और क्या प्रोग्राम है बता दीजिए, चलो उसके पक्ष मस्जिद के लिए दुआएं सेहत जरूर कीजिएगा। और हजरत सैयद शाह मुआज़्ज़म कादरी साहब तिल्ला दूरी अशरफी खलीफा सरकारे कला हुजूर शेख आजम कादर अहले सुन्नत की बारगाह में गुलहाय अकीदत पेश कर रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर शेख आजम कादर अहले सुन्नत, हुजूर साहिब सज्जादा, मुसलमानानी वर्सवा, जश्न गौसुल वरा। सरकारी कला की खिदमत में मुझे ये शर्फ हासिल हो रहा है गुलहाय अकीदत हासिल करने का, हुजूर कबूल फरमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गुले गुजारे कादिरियत, गुले गुजारे कादिरियत, शहजादे गौसे आजम, नारे तकबीर, जश्न गौसुल वरा, नारे रिसालत। जल्दी कर लीजिए, और हमारे मेहमान खुसूसी यादगार हुजूर सरकारे कला खलीफा सरकारे कला आली जनाब हाजी अब्दुल हबीब साहब तिबला अशरफी खलीफा सरकारी कला जुबेश्री, उनकी खिदमत में हमारे नारे रिसालत, हुजूर शेख आजम, फैजाने मखदूमुल मशाइक, नारे तकबीर, दूसरा गुलहाय अकीदत
खलीफा हुजूर शेख आजम आली जनाब मोहम्मद इब्राहिम अशरफी खलीफा शेख कबूल फरमान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजान मखदूम सिन्ना, फैजान गौसुल वरा, हुजूर शेख आजम। हमारे दरमियान में तशरीफ फरमा है और जो हजरात हजरत के दामने करम से वाबस्ता होना चाहते हैं बाद सलाम के दुआ के बाद आप स्टेज के करीब आ जाइएगा और हजरत के दामने करम से वाबस्ता होकर मुरीद हो जाइएगा। और आप लिहाजा बाधे दुआ या बाधे प्रोग्राम मैं आप हजरात से मुअद्दबाना अपील करूंगा कि कोई साहब इतनी जहमत ना फरमाए कि हजरत से मुसाफर करने की कोशिश करें, क्योंकि हजरत की तबीयत आप देख रहे हैं, हजरत की तबीयत अलील है, लिहाजा आपकी मोहब्बत का यही तकाजा है कि सिर्फ आप ज्यारत कर लेंगे और अदब के साथ आप ज्यारत करेंगे आपको सवाब मिलता रहेगा। गुलहाय अकीदत पेश कर रहे हैं आजम के एक दूसरे चहीते खलीफा आली जनाब इज्जत माब जनाब अलहाज मोहम्मद यूसुफ अशरफी खलीफा हुजूर शेख आजम की बारगाह में गुलहाय अकीदत पेश किया जा रहा है। कबूल फरमाएं। लगता है तुमसे सहारा लो खबर है जल्दी खुदारा सभी लोग अपनी अपनी जगहों में बैठ जाए। अब खुशूसियत के साथ हुजूर शेख आजम की दुआ हो रही है, बिल्कुल खुशु और खुजूर के साथ आप दुआ में शरीक हो जाए। जो परेशान हाल है उनकी परेशान हाली को दूर फरमा, जो बीमार है सेहत के कामिया सेहत अता फरमा, जो मकबूल है कल से निजात दे, ए मालिक ओ मौला हमारा सीना हो इश्क़ रसूल का मदीना, हमारा कल हो जिया ईमानी से रक्षा हो, जब तक जिए इश्क़ मुस्तफ़ा के साथ जिए, खात्मा हो तो इश्क़ रसूल के साथ खात्मा। मौला आज के पंथ जितने हैं ए मालिक ओ मौला सबके सीनों में अपने महबूब का इश्क दे, मोहब्बत रसूल का जज्बा दे दे, ए अल्लाह हमारी सबकी खताओं को तुम माफ फरमा दे। आज के इस मुकद्दस रात के सबको तो बैन में इनकी भीख मांगने वालों को भीख अता फरमा, इनके खाली थावनों को भर दे। ए मौला हमें मांगने का सलीका भी नहीं मालूम, ए अल्लाह ये मत देख कि कौन मांग रहा है कैसे मांग रहा है, बस ये देख ले कि किसका सत्ता मांगा जा रहा है। आज गौ से आलू का सबका दे दी, गरीब नवाज का सबका अता फरमा, मखदूम पाक का सबका अता फरमा, शहन शाहे दो जहां का सबका अता फरमा। या अल्लाह आज जितनी मस्जिदों ने बंद सजाया है ए मालिक ओ मौला उनको कामयाबी अता फरमा, और जो आज तेरी इस बंद में हाजिर है मौला ताला उनको नमाज दे, उनके जज्बे ईमान को फरोग अता फरमा, उनकी जिंदगी का हर लम्हा तेरे महबूब की रजा के लिए। या अल्लाह तू फज़्ल फरमा दे, या अल्लाह तू करम फरमा दे, ए मौला तू करम कर दे, मौला करीम करम कर दे, रहीम रहीम कर दे, ए अल्लाह फज़्ल फरमा, बाप तेरे ख्वाजे उस्मान हारून, मदद कुन या मोइनुद्दीन चिश्ती, मदद कुन या मोइनुद्दीन चिश्ती, औसे आज़म बम ने बेसर था माँ मदद, क़िबले दी मदद काबे माँ मदद, सरवरा शाह करीमा दस्तगीरा शबा, हुरमते रूहे पयंबर यक नजर कुल पूए माँ, अशरफी ए रुखत आई ने हुस्ने खूबा, ए नजर कर दो पर वर्दे सह महबूबा। قال الله تبارك وتعالى في شان حبيب الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم صلاه وسلام عليك
सुभान अल्लाह की इज्जत है माई से बहुत सलाम हजरत। जो दाखिले सिलसिला होना चाहते हैं, जो मुरीद होना चाहते हैं, जो हजरत के नाम देखिए, मैं आपसे पहले गुजारिश कर चुका हूँ, हमारी मोहब्बताना अपील है कि कोई साहब आप दस्तबोसी के लिए हाथ पे चूमने के लिए आप जहमत न फरमाए, इसलिए कि सेहत के हजरत के सेहत का ख्याल रखें। सबसे बड़ी दौलत और सबसे बड़ी नेमत यह होगी कि आप सिर्फ ज्यारत कर लें, इसलिए कि हजरत की तबीयत अलील है, आपकी मोहब्बत का तकाजा यह है कि आप सिर्फ ज्यारत कर लें और कोई साहब जहमत न फरमाए कि हजरत के दस्तबोसी के लिए, इसलिए सेहत का ख्याल रखना बहुत जरूरी है। आपकी यही मोहब्बत का तकाजा होगा और यही आपकी हजरत की बारगाह में सराज मोहब्बत होगी कि आप सिर्फ ज्यारत फरमाए। और जो लोग बैठ होना चाहते हैं वो करीब आ जाइए। है कोई भाई साहब दाखिले सिलसिला होने वाले कोई हैं? बस खुदा के लिए ज्यारत करते हुए जरा आगे बढ़े। हजरत की तबीयत अलीम है, जरा हजरत के सेहत का ख्याल रखें। आपकी मोहब्बत और आपके अदब यही होगा। के दिन इन्हीं नेक बंदों के साथ उठाना
आमीन। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, बरकात सिलसिला से मालामाल फरमाए और मखदूमी फैजान से इन तमाम अशरफियों को मालामाल फरमाए। फैजान मखदूम से फैजिया फरमा दे, तमाम आफतों बदा से महफूज व महमूद है। मौला फल फरमा, कर्म फरमा, तुझे रहम करते नहीं सकती बात, न हो तुझसे मायूस की बात। ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا